उसको नहीं है डालो ना। चलो भाई चलो खा। तो दोस्तों आ चुके हैं हम लोग बारी में। आज कुछ काम बहुत कर लेते हैं। हम लोग का आम जो है देख सकते हैं फूल लग चुका है फलने के लिए। और चलिए थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं और इधर ही कुछ करते हैं। घेरा करते हैं थोड़ा साफ उफ करके। तो ऐसा कुछ हम लोग का गड्ढा हो चुका है। तो अभी थोड़ा बहुत ज़्यादा धूप है तो थोड़ा ठंडा हो जाएगा, उसके बाद लगाएंगे आम। तो अभी चलिए फ़िलहाल चलते हैं, कुछ करते हैं बाहर नज़ारा के साथ। और ये देख सकते हैं इधर इधर इतना इतना है घास सब। इस घास सब को भी लेके जाएंगे और जलाएंगे। पानी वानी भर के ला रही है करीना। लाइए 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 लाइए। तो मैं ही थोड़ा बहुत काम किए तो ये कुछ बना रही है करना। और इधर बैल सब भी चल रहे हैं। नमक भी नहीं इतना लगे, ज़्यादा नहीं लगाइएगा यार। उसको नहीं है डालो ना। भी होगा कि नहीं पापा रे पापा। डाल देंगे सरसों का तेल, तब जाके मस्त रहेगा। आप करेंगे इसको इससे। हाय हाय हाय। ये तो हम लोग का रेडी है तंदूरी। चलिए आप लकड़ी उकड़ी लाइए मैडम। तो ऐसा भी दोस्तों इसको हम लोग को बाहर फेंक के जलाना ही पड़ता है। तो थोड़ा सा हम लोग सोचे कि कुछ इससे काम भी कर लिया जाए। जलाना तो जलाना ही है। तो चलिए अभी लेके चलते हैं इसको। चलिए रख दीजिए ऊपर में आराम से। तो आज इसका भी हम लोग तजुर्बा देखते हैं कैसा बनेगा कैसा नहीं। 1 घंटा में होगा या फिर कितना देरी देखते हैं। चलो भाई चलो अभी ले के आते हैं। 1 घंटे इसको पक्का पकाएंगे हम लोग। आग तो बहुत ही ज़्यादा जल रहा है। ओहो ख़त्म भी हो गया हम लोग का। करना फिर से लाने गई है। तो अभी आधा घंटा हो चुका है। लकड़ी तो हमने बहुत सारे लगा चुके हैं। और अब दोस्तों 1 से 1.5 घंटा तक हो चुका है। अब इसको करते हैं सफाई। तो अभी भी आग तो बहुत ही ज़्यादा है। इसको क्या हालत क्या है बाबा है बाबा। ये सोचे नहीं थे वैसा हो गया काला। तो जैसे सोचे थे वैसा हुआ नहीं, पूरा जल के ख़त्म हो गया दोस्तों। क्या खाएंगे क्या नहीं। सब जल गया, बच गया, कुछ नहीं हुआ रे। सब खत्म। कुछ फायदा नहीं दोस्तों, सब खत्म हो गया। तो दोस्तों फर्स्ट टाइम बनाए थे, सब खत्म हो गया, खत्म। सब काला पीला हो गया। जो सीख में लगा थे तो खत्म हो गया है। तो इधर टमाटर लिए हैं, उसके साथ करेंगे शुरू। हाँ, हम तो इसको इसे लगा लेते हैं। एक नंबर बना था लेकिन क्या करें। अब टमाटर के साथ में ही खाते हैं। कोई बात नहीं, और एक दिन ट्राई तो करेंगे और अच्छा से बनाएंगे। अच्छा से बनाएंगे इसको ट्राई मार के।
पूरा सूख चुका है पानी।
Udah. भूख तो बहुत लगा था ना। बहुत लगा था भूख। हम लोग का चिकन सब जल गया। फिर से टाइम मारेंगे। खाने में तो टेस्टी लगा लेकिन हाँ, थोड़ा जल गया था। थोड़ा का पूरा जल गया था यार। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।